आज का जो कार्यक्रम था, डॉक्टर साहब डॉक्टर जमाल जी ने बहुत ही अच्छा कार्यक्रम किया और सबको यहाँ पर मोटिवेट किया। इन्होंने ईद मुबारक के साथ साथ सबको मोटिवेट भी किया इन्होंने कि मोदी जी को क्यों वोट करना चाहिए आने वाले टाइम में। और सब ने अपने अपने विचार रखे कि जो 10 साल पहले सड़कों की स्थिति थी, जो कोई बिजनेस करना चाहता उसको लोन की स्थिति थी 10 साल पहले, उसमें कितना बदलाव आया है। और ये सब चीज़ें देखते हुए कुछ लोगों ने सबसे अच्छी बात ये भी बताई कि जो वो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये सुन के यहाँ पर लोग काफ़ी प्रभावित हुए हैं और लगता है कि सब वोट करेंगे और मोदी जी को 5 साल के लिए फिर चुना जाएगा। आपने मोदी जी के लिए गाना भी गाया था, क्या आप सुना सकते हैं दो लाइन? या हाँ, दो लाइनें मैंने गाई थी स्टेज पर। चाचा भतीजा कोई नहीं, बस काबिलियत से देश चले, फेक वेक फर्जी नहीं, बस सच्चाई से देश चले। धीरे धीरे काम न हो, जो हो तेज फटाफट हो, काले धन से जंग छिड़े, गरीब का बेड़ा पार हो। यही वक्त था 10 साल पहले, जब सूरज नया उगाया था, देश के कोने कोने में सबने कमल खिलाया था। सब अब कमल खिलाएंगे, जैसे कमल खिलाया था वैसे फिर खिलाएंगे। जय हिंद। आज का जो कार्यक्रम था, डॉक्टर साहब डॉक्टर जमाल जी ने बहुत ही अच्छा कार्यक्रम किया और सबको यहाँ पर मोटिवेट किया। इन्होंने ईद मुबारक के साथ साथ सबको मोटिवेट भी किया इन्होंने कि मोदी जी को क्यों वोट करना चाहिए आने वाले टाइम में। और सब ने अपने अपने विचार रखे कि जो 10 साल पहले सड़कों की स्थिति थी, जो कोई बिजनेस करना चाहता उसको लोन की स्थिति थी 10 साल पहले, उसमें कितना बदलाव आया है। और ये सब चीज़ें देखते हुए कुछ लोगों ने सबसे अच्छी बात ये भी बताई कि जो वो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये सुन के यहाँ पर लोग काफ़ी प्रभावित हुए हैं और लगता है कि सब वोट करेंगे और मोदी जी को 5 साल के लिए फिर चुना जाएगा। आपने मोदी जी के लिए गाना भी गाया था, क्या आप सुना सकते हैं दो लाइन? या हाँ, दो लाइनें मैंने गाई थी स्टेज पर। चाचा भतीजा कोई नहीं, बस काबिलियत से देश चले, फेक वेक फर्जी नहीं, बस सच्चाई से देश चले। धीरे धीरे काम न हो, जो हो तेज फटाफट हो, काले धन से जंग छिड़े, गरीब का बेड़ा पार हो। यही वक्त था 10 साल पहले, जब सूरज नया उगाया था, देश के कोने कोने में सबने कमल खिलाया था। सब अब कमल खिलाएंगे, जैसे कमल खिलाया था वैसे फिर खिलाएंगे। जय हिंद।